नमस्कार, मैं हूं अमन वर्मा और सभी को गुड इवनिंग। क्योंकि समय हो रहा है 5:36। तो आप पीछे हमारे देख सकते हैं भाई साहब गन्ना काट रहे हैं। गांव में आप लोगों को पता होगा कितनी मेहनत से पैसा आता है। आप देख सकते हैं ये पीछे जो खेत है गन्ने का, इसी खेत में गन्ने ही काटते हैं। इसको छीलेंगे, इसको सेंटर पर ले जाएंगे और सेंटर पे ले जाके फिर मिल जाएगा, तभी पैसा आता है। तो गांव में भाई बहुत दिक्कत होती है पैसा कमाने के लिए, आप समझ सकते हैं। देख लीजिए, अभी आपको बैक कैमरे से दिखा रहे हैं कि कितनी मेहनत लग रही है काटने में। तो चलिए दिखाते हैं। ब्लॉग पर अगर जो हमारे न्यू हैं आप, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चलिए दिखाते हैं। वहाँ मतलब मैंने जो कुछ दिखाया, अब घर जा रहे थे तो रास्ते में मुझे एक चीज़ और दिखाई पड़ी है। आप देख सकते हैं पीछे, ये देख रहे हैं, ये इतना साफ नहीं दिख रहा होगा, अभी आपको बैक कैमरे से दिखाएंगे ये कौन चीज़ है, क्या है। और ये जो है ना, ये जानवरों का पौष्टिक आहार है। इसे जानवर बड़े चाव से खाते हैं। तो चलिए बैक कैमरे से दिखा रहे हैं आपको ये क्या है। तो चलिए देखते हैं। देखा कि जैसे हमने बैक कैमरे से आप लोगों को दिखाया है पौष्टिक आहार कितना अच्छा है। तो चलिए मैं थोड़ा इसमें से ले चलता हूँ। अभी आपको प्रैक्टिकली तौर पे दिखाएंगे चल के, जानवरों को खिलाते हैं, देखते हैं कितने चाव से खाते हैं। तो चलिए अभी थोड़ा ले चलते हैं। तो फाइनली मैंने इतना ले लिया है और अभी चलते हैं, दिखाते हैं आपको प्रैक्टिकली तौर पे कि कितना प्रेम से वो लोग खाते हैं। तो ब्लॉग पर बने रहिए, ब्लॉग ही बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है आज। तो चलिए चलते हैं। हाँ तो दोस्तों, हम फाइनली यहाँ पर पहुँच चुके हैं। आप देख रहे हैं ये मेरी भैंस बंधी हुई है। तो चलिए मैं इसे अभी खिला रहा हूँ। देख लिए कितनी उतावली हो रही है खाने के लिए। चलिए खिलाते हैं, फिर दिखाते हैं आपको।